अरे तिवारी, आज तो लेट हो गए। अरे यार, वक्त की वजह से ट्रैफिक जाम था। तुम्हें तो बहुत ज्यादा खांसी है। हाँ यार, आज हाफ डे लेकर डॉक्टर के पास जाऊंगा। दवाई के खर्चे अलग और पगार के पैसे कटेंगे वो अलग। अब ऐसा कुछ नहीं होगा यार। खोखो है ना, खोखो एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है। भरगमूल, वसा, विश्व भेषज, बीबी तक है, जो तुम्हें फास्ट रिलीफ देगा और तुम पूरा दिन अच्छे से काम कर पाओगे। हाँ यार, खोखो पीते ही बेहतर लग रहा है। खोखो खांसी भगाए, लाइफ आसान बनाए। आज ही ऑर्डर करें www.zoeticayurvedics.com पर।